أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفيع ذنوبنا وحبيب قلوبنا أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، سيما بقية الله في أرضه. اللهم صل وسلم وزد وبارك على صاحب الدعوة النبوية والصولة الحيدرية والعصمة الفاطمية والحلم الحسنية والشجاعة الحسينية والعبادة السجادية والمآثر الباقرية والآثار الجعفرية والعلوم الكاظمية والحجج الرضوية والجود التقوية والنقاوة النقوية والهيبة العسكرية والغيبة الإلهية، صلوات. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد وقوله الحق وهو أصدق الصادقين، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد، صلوا على محمد وآل محمد. الحمد للہ، ماہ محرم الحرام کے آتے ہی پروردگار عالم ہماری تقدیر امام حسین ابن امام حسین جو کہ ابن امیر المؤمنین ہیں ان کے ذریعے بدل دیتا ہے، اور ہمیں اس پرسکون فضا کی طرف جانے کی توفیق ملتی ہے جس کی تلاش میں ہم سب کے سب بے چین ہے اور تڑپ رہے ہیں. آج کل کون سکون کی تلاش میں نہیں ہے، اطمینان کی تلاش میں نہیں ہے. یہاں آج انشاءاللہ جو ہمارا موضوع سخن ہے کہ جس میں ہم ہر روز کچھ ایسے اعمال، ایسی صفات، ایسے کردار آپس میں بیٹھ کر اہل بیت کی زندگی اور آیات الہی کی روشنی سے کسب کر رہے ہیں، لے رہے ہیں، جو ہماری زندگیوں سے غم کو بہت آسانی سے دور کر دے. اور مجھے یہ حدیث بہت زیادہ پسند آئی کہ جہاں جنتیوں کی چار صفات کا باقاعدہ سے ذکر کیا گیا ہے کہ اگر بہشتی بننا ہے، اگر ہیون میں جناب زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا کے ساتھ ان کے چہرے، ان کے جمال کی زیارت کرنی ہے، اگر ام زینب، ام حسین کے ساتھ رہنا ہے، تو ان چار صفات کو اپنے اندر ہمیں لے کر آنا ہوگا. بہت ہی پیاری حدیث ہے، اور واقع میں حیران ہوتی ہوں آپ دیکھیے گا ان چار صفات کو سننے کے بعد کہ پروردگار عالم نے ہمارے لیے کتنا آسان کر دیا ہے. ویسے بھی جنت کے دروازے ہمیشہ کھلے ہوئے ہوتے ہیں، اس کو بند کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے اور ہم اس کو بند کر لیتے ہیں، اور جہنم کے دروازے ہمیشہ سے بند ہے، بہت ہی ٹائٹ بند ہے، اور اس کو کھولنا مشکل ہے. اتنی سٹرگل کر کر کے ہم اس کو کھول لیتے ہیں کبھی کبھی. اور جیسے ہی ماہ محرم الحرام آتا ہے، مجھے یقین ہے تمام جنت کے دروازے اس طرح سے اور زیادہ ہمارے قریب آ جاتے ہیں بحق حسین ابن علی. تو اہل جنت کی چار صفات میں سے پہلی صفت یہ بتائی کہ وجہم منبسط، دوسری صفت ہے لسان فصیح، تیسری صفت ہے قلب رحیم، اور چوتھی صفت ہے کہ وہ ید معطیہ رکھتے ہیں. کیا مطلب؟ مطلب یہ ہے کہ جو اہل بہشت ہیں، پروردگار عالم نے انہیں بہت ہی حسین چہرہ ان کے اخلاق حسنہ کی وجہ سے دے رکھا ہے. یعنی ان کے چہرے میں ایک انبساط، ایک سکون،
एक सुरूर नजर आता है जब लोग उनसे मिलते हैं, तो वो भी मुतमईन हो जाते हैं। आपने यकीनन ये तजर्बा किया होगा कि जब आप अहले ईमान से मिलते हैं तो आप खुद ब खुद अल्लाह की याद आपके सामने ताजा हो जाती है। जब अल्लाह की याद ताजा होती है तो जिक्रुल्लाह जहां आ जाए वहां जिक्र शयातीन नहीं होता, क्योंकि जिक्र शैतान अला बिजिक्र शैतानी तज़तरिबुल क़ुलूब, यही मतलब है ना कि जहां पर हम गुनाह और शयातीन की बातें करते हैं वहां पर क्या होने लग जाता है, वहां पर दिल मुस्तरिब होने लग जाते हैं, बेचैनियां बढ़ने लग जाती हैं। और जहां भी जिक्र इलाही हो वहां पर सुकून ही सुकून होता है। इसलिए हमें मजलिस हुसैन इब्ने अली में इतना सुकून मिलता है, जैसे ही आप अपने अज़ा खाना में कदम रखते हैं, कदम, ये रिवायात में बताया हुआ है, आजकल हमारा घर हमारा अज़ा खाना है, जैसे ही आप इस कमरे से उस कमरे में, जिस कमरे को आपने मखसूस कर दिया है आजकल कि वहां बैठकर मैंने जिक्र हुसैन इब्ने अली करना है, सुनना है मजलिस को, जैसे ही आप उस रूम में पहुंच जाते हैं ना, कदम रखते वो कदम गोया आपने करबला की तरफ उठा लिया। ये मैं अपनी तरफ से मुबालगा करके नहीं बता रही, और मैं खुद भी बहुत हैरान हुई कि क्या अजीम बशारत है, कितना रास्ता आसान कर दिया। शर्त यह है कि दिल पाक हो, नीयत खालिस हो, जमीन और जमान और दूसरे मसाइल का हल, उसकी फ्लेक्सिबिलिटी अल्लाह के पास है। अल्लाह चाहे तो हमारे लिए जमान को यूं मुख्तसर कर सकता है, अल्लाह चाहे तो हमारे घर को कितई बहश में बदल सकता है। कि जैसे ही आपने उस कमरे में कदम रखा, जिस कमरे को आपने निस्बत दे दी है अज़ा खाने हुसैन इब्ने अली से, वो कमरा करबला का मकाम हासिल कर सकता है। और जैसे आपने करबला करबला उस बुकाउल अर्ज, वो रौज़तुन मिन रियाज़िल जन्ना, उस जन्नत के बाग में कदम रख लिया आपने, गोया उस अर्ज़े करबला से अपने आप को आपने फर्श की तरफ परवाज कर लिया। आपके अंदर ये जन्नती सिफात आ जाती हैं। और जैसे ही आपके वो खिला हुआ चेहरा लोग देखते हैं, उनके गम दूर होने लग जाते हैं। तो खिला चेहरा उसका है जो हमेशा सेटिस्फाई है, उसको मालूम है فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى। पता है इसकी कहानी क्या है? इतनी खूबसूरत कहानी है कि एक मर्तबा एक शख्स आउट ऑफ टाउन बहुत जल्दी में था। मुझे अवेस करनी टाइप की लगती है। अवेस भी तो जल्दी में थे ना, वो जल्दी खुदा ना खास्ता किसी गुरूर की वजह से नहीं था, उसमें एक हिकमत थी। वो हिकमत ये थी कि उसने अपने वालिदा अपनी वालिदा की इताअत करनी थी। यहाँ पर हो सकता है उस शख्स की भी कोई हिकमत हो, तारीख ने नहीं लिखा, लेकिन आया बड़ी जल्दी में, आकर कहा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं इस्लाम लाना चाहता हूँ, मैं आपके सामने शहादतें पढ़ना चाहता हूँ। शहादतें को पढ़ा और कहा मुझे एक नसीहत कीजिए, मेरे पास वक्त नहीं है, मुझे एक मिनट में कुछ बता दीजिए। हमारे मेहरबान नबी ने कभी नखरे नहीं किया, एक मिनट में कुछ सीखना है तो आओ बैठ के सीखो, ये क्या बात हुई, बड़े कंडीशंस लगाते हो, शर्तें लगाते हो, नहीं, यू नो, जिसको जब जहां जिस तरह जो जो मांग रहा है देते जाओ। अपने बच्चों को भी आप यही सिखाएं कि अपनी नीयतों को इतना खालिस कर दे, इतना खालिस कर दे कि जहां सवाब कमाने का मौका मिले वहां लालच के साथ, पूरे ग्रीड के साथ, जैसे कुरान ने कहा है साबिकू इला मग़फिरति मिन रब्बिकुम, सारेऊ सारेऊ यानी सुरात, स्पीड स्पीड, तेजी के साथ लपको उस अल्लाह की रहमत की जानिब। लोगों की मदद करना बहुत सवाब है, बहुत अजर है। ये ना देखो वो कैसा है, उसने मेरे साथ क्या किया, मैं करूं या ना करूं, बगैर किसी कंडीशन के क़ुर्बतन इलल्लाह आप वो काम कर डालो। और मेरे नबी ने फौरन उस शख्स को कहा, अस्हाब हैरान हुए कि इसके नखरे तो देखे, आया और कहते हैं फटक से मुझे कुछ सिखाओ, टाइम नहीं है, मैं जा रहा हूँ। नबी ने इस आयते शरीफा की तिलावत की, कहा फमैया अमल मिसकाला ज़र्रतिन खैरन यरा। हम और आप बचपन से आयते सुनते चले आ रहे हैं, काश अपने उन कानों से सुने
जो कल्ब के कान हैं, जो दिल के कान हैं, के परवरदिगार आलम अगर किसी से कोई जर्रा बराबर नेकी देख ले तो वो क्या कहता है, फमैया अमल मिसकाल जर्रतिन, उसको वो कयामत के दिन उसका फल, उसका फ्रूट, उसका असर जरूर देखेगा। और अगर कोई जर्रा बराबर कहीं भी किसी भी वक्त किसी कोने खुदरे में उसने बुराई की हो, उसका असर भी उसको नजर आएगा। कहते हैं वो शख्स इतना अजीम आरिफ था, उसका दिल इतना पाक था कि उसने पूरी वजूद के साथ, पूरे पूरे वजूद के साथ उस आयत को अपने वजूद में इस तरह से समा दिया। और गिरिया करते हुए, रब का शुक्र अदा करते हुए उसने पूछा कि या रसूल अल्लाह, क्या ये सच है, ऐसा ही होगा, ये हकीकत है, ये सचमुच कुरान की आयत है? इतना आसान लेता है परवरदिगार आलम, क्योंकि उसने अमल करना था, उसने सोच सवाल किया इसके बारे में। जब नबी ने उसको इत्मीनान दिलाया कि हाँ ये आयत है, ये अल्लाह की डीलिंग है, तो उसने कहा ओह ऐसा रब है मेरा, बस बात बन गई, जिंदगी बन गई, खुशी खुशी चला गया। अस्हाब बैठे थे, नबी ने अस्हाब से कहा आया था खाली लेकिन वापस जा रहा है फकीह बनकर। फकीह किसे कहते हैं, जो आम आरिफ हो, आलिम हो, आबिद हो, तमाम बहुत सी इबादतों से सबसे बाला तरीन जिसका दर्जा होता है। कहा आया कैसा, जा कैसा रहा, ये शख्स बहुत बड़ा आरिफ और बहुत बड़ा फकीह है। देखें कितना इत्मीनान मिल जाता है ना, यकीन, यकीन कि ये रब है, उससे आपको फिर गुस्सा नहीं आएगा। रब है, मेरे अमल को देख रहा है, लोग नहीं देख रहे हैं तो कोई बात नहीं, सारे मसाइल का हल यहीं पर है। जितनी भी टेंशन है उस टेंशन को दबाने का हल ये है कि आप रब से डीलिंग करो। जन्नती क्योंकि रब के साथ मुआमला करते, उनके चेहरे में हमेशा आपको सुकून नजर आता है, हमेशा पॉजिटिव होते हैं। वजहुम मुंबसित, बसात कहते हैं, मुंबसित यानी खिला हुआ। दूसरी सिफत लिसान उन फसीह, उनकी जबान इतनी पाक है, इतनी उसमें क्लियर कट साफ बात करते हैं, उस पानी की तरह है जिसको हदीसों में बताया गया है कि मोमिन की मिसाल पानी की तरह है, जिस तरह पानी पाक दूसरों को भी पाक करता है, उसकी जिंदगी भी ऐसी पाकी और तहारत से गुजरती है, पाक है, पानी में नखरे नहीं है, जहां डाला चला जाता है शेप बदल देता है। मोमिन भी जन्नती भी, नो नखरा, यू नो आई कांट स्लीप हियर, यू नो फसी अबाउट फूड, नथिंग। पानी का बातिन और जाहिर एक है, शफाफ है, क्लियर क्रिस्टल, बिल्कुल वाजे। कहते हैं मोमिन जो जन्नती है उसके लिसान फसीह है, फसीह है यानी इतनी पाक है। देखे ना जरा इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम की इस हदीस पर गौर तो करें कि इतनी खूबसूरत हदीस है कि मेरे आका फरमाते अमलिक लिसानक तमलिक कुलूबा एखवानक। अमेजिंग हदीस, यू नो लाइक हम कहते हैं इट्स इट्स अ की पॉइंट। आपको एक बहुत बड़ी चाबी मिल गई है इस हदीस के जरिए। वो चाबी ये है कि अगर आप चाहते हो, इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम फरमा रहे कि लोगों के दिलों को जीत लो, अगर आप चाहते हैं, मसलन बीवी चाहती है कि मैं शौहर के दिल पर हुक्मरानी करूं, मैं क्वीन बन के रहूं, मैं जो कहूं मेरा शौहर जो है वो कह दे जी बिल्कुल मैं हाजिर हूं, मैं गुलाम हूं आपका। हम ऐसे ही चाहते हैं ना कि सब हमारे गुलाम बन जाए, हमारी मर्जी फट फट पूरी होने लग जाए। तो उसका हल बता दिया। हल क्या बताया कि अगर आप चाहते हैं लोगों के दिलों के मालिक बन जाए तो आप अपनी जबान के मालिक बन जाओ। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या फसाहत और बलागत है इस कलाम में और कितना अमीक माना है इसमें। अगर आप चाहते हैं कि लोग आपकी इज्जत करें तो आप अपनी जबान की इज्जत करो, बहुत इज्जत से। कभी एक कलमा, एक जुमले से किसी के दिल में कई सालों तक कोई कीना, कोई हेट्रिट, कोई नफरत हमेशा के लिए बैठ जाती है। कभी इसी तरह के गलत जबान के इस्तेमाल की वजह से जो है दो लोग जुदा हो जाते हैं, अलग हो जाते हैं। आप मुझे बताइए क्या हम अपने जबान के कंट्रोल
में हैं, यानी हम कंट्रोल करें जबान को, जबान हमारा गुलाम हो, हमारा कहना माने, जहां चाहे जितना चाहे बोले। हम चाहते हैं दो लाइनें बोले तो ये दो ही बोले, तीसरा ना बोले। आजकल माएं और बाप, माँ बाप दोनों घरों में हैं, बच्चे घरों में हैं, खास तौर पर जिनके जवान बच्चे हैं उनके लिए भी और हम सब के लिए इसमें बहुत बड़ा दर्स है कि हम अपनी जबान के मालिक बन जाएं, तो फिर खुद ब खुद इंशाअल्लाह हम दिलों के मालिक बनेंगे, बच्चे हमें चाहने लगेंगे और हमारा एहतराम करेंगे। तीसरी सिफत जो अहले जन्नत की है वो ये है कि उनका दिल बहुत ही मेहरबान है, कल्ब रहीम, चेहरा सुरूर और सुकून देता है, जबान से फूल झड़ते हैं, बुरा नहीं बोलता है। पता है ना आपको, मालिक के अश्तर जिनको देख के इंसान डर जाता था, इन जाहिरी कुव्वत और जाहिरन भी इतनी शुजाअत, रोबो जलाल। एक मरतबा जानबूझ के जब बाजार से गुजर रहे थे, कुछ जवानों ने आपकी तोहीन की, बहुत गंदे अल्फाज भी बोले, कुछ चीजें भी आपके तरफ जो है वो फेंक दी। आपने मुस्कुरा के उन्हें देखा और फौरन आपने रुख किया किसकी तरफ, मस्जिद की तरफ, मस्जिद की जाने। अच्छा, कुछ दूसरे लोगों ने आके कहा, पता है तुझे ये कौन था, ये मालिक के अश्तर थे, कितनी ताकत है इनके पास। और तरह से इमाम अली अलैहिस्सलाम की हुकूमत के जमाने में, तो वो परेशान हो गया, हुई अभी जाएगा, शिकायतें लगाएगा, अभी हमारी फेंटी हमें चढ़ाई जाएगी, हमें सजा मिलेगी, जिस तरह आम लोग होते हैं। लेकिन जब देखा तो मालिक के अश्तर मस्जिद में नमाज पढ़ रहे हैं, और नमाज के बाद जब वो माफी मांगने आए तो कहने लगी, मैं तो ये 2 रकत नमाज ऑन बिहाफ ऑफ यू बोथ, तुम दोनों की जगह नुमाइंदगी में पढ़ रहा था कि अल्लाह तुम्हारे गुनाहों को माफ करे। या खुदा, ये कैसा बंदा है। पता है ना आपको नमाज में क्या होता है, कभी कभी मैं सोचती हूं नमाज क्या है। नमाज यानी आपने सरतापा, यानी आप देखा हेड टू टो, आप चले जाते हो उस सिम्त की जानिब, उस डायरेक्शन की जानिब जिसे हम कहते हैं सेंटर ऑफ ऑल ब्लेसिंग्स, जहां से सारी खूबियां जड़ पकड़ती है, जहां पर इब्राहिम बुत शिकन ने काबा बेतुल्लाह को स्टैब्लिश किया, जहां पर कुल्ले ईमान की विलादत हो रही है। जब आप हमेशा कबले की जानिब होते, आप खुद बताएं और किस तरफ आप रुख करें, और कहां से आपको इतनी एनर्जी मिल सकती है। साइंस ने भी प्रूव किया है कि अगर आप इस तरफ डायरेक्शन अपनी रखते हो तो आपको क्या मिलता है। आपको पता है हमारे नबी की, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अक्सर जिंदगी जो है का हिस्सा जो है वो किबले की तरफ। अल्हम्दुलिल्लाह भी मैं किबले की तरफ बैठी हुई हूँ, और मैं अपने घर में भी हर जगह सबसे पहले ये क्वेश्चन, इज इट पॉसिबल फॉर मी टू सेट या टूवर्ड्स किबला। अगर पॉसिबल है, किसी को मैं तंग नहीं कर रही, किसी का हक जाया नहीं हो रहा, तो मैं अपना रुख किबले की जानिब करने की कोशिश करती हूँ, और आप सब मुझसे ज्यादा इंशाअल्लाह करते होंगे। क्यों? क्योंकि यही तो है। तभी तो हम शबे कदर में कहते हैं बारे इलाहा, हर साल हमें अपने घर का जाहिर बना, मेरा नाम हज करने वालों में लिख दे। आप सब आमीन कहें, परवरदिगार हमें हज बेतुल्लाह हर साल हर साल हर साल, हालात बेहतर से बेहतर होते जाए, हमें जिंदगी मिले और हम हाजी पे हाजी बनते चले जाए। क्यों? क्योंकि सारी ताकत उधर है। लिहाजा इस तरह से वो वजूद जो है वो कल्ब रही, मालिक अश्तर जन्नती है ना, ऐसे जन्नती है कि मौला अली ने क्या खूब फरमाया कि अगर अगर मालिक जो है वो किसी पहाड़ की शक्ल में होता तो सबसे ऊंचा सबसे कवी जो है वो जबल की शक्ल में मालिक जाहिर होता, और बड़े हसीन हसीन फजाइल मालिक के मौजूद है। तो एक मेहरबान दिल, हर एक को बहुत पॉजिटिवली देखना, ये इंसान को सुकून देता है। सुकून का सरचश्मा हमारे अकीदे और हमारी सोच और हमारी फिक्र और हमारी हमारे पर्सपेक्टिव से है कि हम सोचते क्या है, हम किस निगाह से तमाम मसाइल को देखते हैं। और चौथी सिफत बताई गई है यदि मुआतिया, वो हाथ जो कि देने वाला हो। देखें, शुरू चेहरे से हुआ, फिर
زبان پر آئیں، زبان سے دل کی جانب گئے، دل سے ہاتھ کی جانب آ رہا ہے۔ ظاہراً یہاں پہ یہ نہیں بتایا، واجبات تو یقیناً بیشتی کرے گا، نمازی تو ہوگا، لیکن یہ نہیں کہا کہ وہ ہمیشہ سارا دن نماز پڑھ رہا ہے، نہیں، بلکہ کہا جتنا پڑھ سکتا ہے مستحب نمازیں بھی پڑھے گا، لیکن اصل اس کی صفات جو اسے بہشتی بنا رہا ہے وہ یہ ہے کہ اس کا ہاتھ بہت سخی ہے، وہ دیتا ہی چلا جاتا ہے، کس کوئی کنجوسی تمہیں اس کے نظر نہیں آتی۔ حدیث میں کنجوس سے دوستی بھی نہ کرو، وہ کنجوسی ایک زہر کی طرح ہے، ایک وائرس کی طرح ہے، جس طرح آج کل ہم COVID-19 سے جو افیکٹڈ ہو اس کے قریب نہیں جاتے، اپنے آپ کو بچاتے ہیں، ڈسٹنس رکھتے ہیں۔ حدیث میں بتایا گیا ہے جو کنجوس ہو اس سے دور رہو، کیونکہ اگر اس کے ساتھ ساتھ زیادہ رہو گے تو آہستہ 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 وہ کنجوسی شاید تیرے اندر آ جائے۔ کتنی عجیب بات ہے۔ اور جو سخی ہے، دینے والا ہے، اس سے دوستی کرو، کیوں؟ کیونکہ جنت کے دروازے پر یہ لکھا ہوا ہے کہ کوئی بھی جو کنجوس ہو اس کے لیے، جو سٹنجی ہو اس کے لیے جنت حرام ہے۔ یہ دیکھیے کیا حسین ہمارے پاس الحمدللہ یہ دسترخوان قرآن و حدیث موجود ہے۔ آئیے آج ہم ایک اور حسین صحابی کا ذکر کرتے ہیں، جن کے ذکر سے ہماری زندگی میں سکون آ سکے، اطمینان آ سکے، اور یہ اطمینان کا ایک اور وسیلہ ہے، جس طرح صبر و شکر و رضا، یہ تین صفات ایسی ہیں جو ہمارے اندر سکون لے کر آتی ہے، اسی طرح ایک اور صفت ہے، ایک اور ایک عمل ہے، وہ عمل شفا بھی ہے، وہ عمل دوا بھی ہے، وہ عمل اور وہ کام جو ہم کرتے ہیں وہ ہمیں سکون بھی دیتا ہے۔ وہ عمل کیا ہے؟ وہ عمل اذان، اذان و اقامہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ یہ اذان اس قدر اہم ہے، اگر آپ احادیث کی روشنی میں گھنٹوں بیٹھ کر اذان کے بارے میں مطالعہ کریں، سٹڈی کریں، تو آپ حیران رہ جائیں گے۔ اذان صرف نماز کے لیے اعلان نہیں ہے، ہے تو اعلان، اذان کا مطلب ہی یہی ہے کہ آپ ایک چیز کو برملا طور پر اعلان کر رہے ہو، لیکن اس کے جو مطالب ہیں، اسی لیے دن میں ہم نے اس کو کم از کم 3 مرتبہ تو اس کو سننا ہے، اپنے وجود میں بسانا ہے۔ اذان حقیقت میں بیماریوں کا علاج بھی ہے، اس میں اگر اولاد نہیں تو امام رضا علیہ السلام صلوات بھیج دیجئے، امام رضا علیہ السلام نے کہا، کسی نے آ کے پوچھا میرے پاس اولاد نہیں میں کیا کروں، تو آپ نے فرمایا کہ گھر میں اونچی آواز میں اذان دینا شروع کرو۔ اور پھر کسی نے آ کر کہا کہ میرا بچہ بڑا نوٹی ہے، آج کل تو لوگ زیادہ کہیں گے بچے اسکول نہیں جا رہے ہیں، ہوم اسکولنگ ہو رہی ہے، تو اس کا بھی جواب کیا دے رہے ہیں آقا؟ مولا کہہ رہے ہیں کہ بچے کے کان میں اذان پڑھو، اذان پڑھو گے تو شیاطین دور ہو جائیں گے، شیاطین دور ہوں گے، فرشتے آئیں گے تو رحمتیں آئیں گی، رحمتیں آئیں گی تو بچہ پر سکون ہو جائے گا۔ اسی لیے جب بھی میں اذان پڑھ رہی ہوتی ہوں تو میں سوچتی ہوں، اور میرا بیٹا کاظم بھی کہتا ہے کہ ماما اس اذان میں یہ کیسی طاقت ہے کہ یہاں میں نے کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ اکبر، سریعاً فوراً اس کی خوشبو اس طرح سے عرش میں پھیل جاتی ہے کہ جوق در جوق فرشتے اس جگہ پر نازل ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ اور پھر آپ اپنی طہارت کا کتنا خیال رکھتے ہو، پھر آپ کا گھر کتنا پاک سے پاک تر اور پرسکون سے پرسکون تر ہوتا چلا جاتا ہے۔ اذان کو بہت اہمیت حاصل ہے۔ آج ہم نے مؤذن قافلہ نور جو کربلا کی جانب جا رہا ہے اس کو یاد کرنا ہے۔ کون ہے وہ شخص جو اتنا خوش نصیب ہے کہ جسے یہ توفیق مل رہی ہے کہ دن میں کئی بار اپنے زمانے کے امام کے سامنے اللہ اکبر کی آواز بلند کرے؟ کون ہے وہ بہت ہی زیادہ خوش نصیب انسان؟ حجاج بن مسروق، حجاج بن مسروق کو مؤذن کربلا، مؤذن قافلہ حسینی کہا جاتا ہے۔ حجاج تا
था तो कूफा में, और अहले यमन का भी है। अगर आपको याद हो, जैसे मैं कहती हूँ ये यमन के हैं, कबीले हमदान के हैं, तो मुझे वो सारी सारे वाकयात याद आते हैं। हज्जाज भी है, मैं एक लिस्ट इंशाल्लाह एक दिन आपको बताऊंगी कितने बेमिसाल असहाब जो है वो यमनी है। तो मुझे मौला अमीरुल मोमिनीन की वो हदीस याद आ जाती है कि आपने कहा कि मैं दरबाने बहश्त, जो बहश्त का खजाना दार है, जो गेट कीपर है, उससे कहूंगा जो जितने भी अहले हमदान वाले सबको पटक से जो है वो जन्नत में डाल दो। ऐसे जन्नती ये हस्तियां हैं। तो हज्जाज बिन मसरूक, इब्ने मसरूक, इब्ने मसरूक की आवाज इतनी प्यारी थी, हजरते दाऊद की तरह। आवाज से ज्यादा अहम जो है वो दिल का पाक होना है। इसलिए आप देखिए कि दिल की पाकी के लिए, इसलिए आप देखिए कि दिल की पाकी के लिए क्या होता है। जनाब बिलाल अशहद शी नहीं कह पाते थे, आपने सुना है? देखिए बहुत से लोगों की प्रोनाउंसिएशन आजकल अरबिक की अच्छी नहीं होती सीखने के बावजूद, लेकिन खुदा ये नहीं देखता, अल्लाह कुछ और देखता है। मेरे नबी ने बड़े फख्र से कहा कि बिलाल का सीन रब्बे जुल जलाल के नजदीक तुम लोगों के शीन से 1000 गुना बेशतर बेहतर है। तो कभी फख्र ना करें कि मेरी आवाज प्यारी है, सिर्फ कभी फख्र ना करें कि मेरी तजवीद बहुत अच्छी है, सिर्फ हाँ तजवीद जरूर होनी चाहिए। आवाज अच्छी होना बहुत बड़ी नेमत है, लेकिन हकीकत यह है कि दिल पाक हो। तो हज्जाज इब्ने हज्जाज बिन मसरूक की आवाज तो बहुत प्यारी, दिल भी बहुत प्यारा। आप कूफा के अशराफ कूफा यानी उस एलीट क्लास में से थे, आपको इमाम जमाना ने आप पर सलाम भेजा है। हम और आप सलाम ना भेजें, हम तवस्सुल न करें, हम उनके जिक्र को बार बार याद न करें। इमाम जमाना जिसको सलाम कर रहे हैं, जैसे ही सुना कूफा में फौरन मक्का की जानिब चल पड़े, और तकरीबन 6 मंथ 6 महीनों तक बारगाह हुसैनी में, बारगाह इमाम जैनुल आबिदीन में, बारगाह इमाम सज्जादी में, बारगाह अली अकबर में जिसने तलम्मुस किया, बार बार हर रोज ज्यारत करते रहे इन हसीन चेहरों की, वो इब्ने मसरूक है। आप खुद सोचिए जो हर रोज अपने आका को देखता रहा हो 6 महीने तक, उसके ईमान, उसके तमाम अकीदों की क्या कैफियत होगी। इसलिए आप देखिए कि इब्ने मसरूक कैसे 6 महीने इमाम के साथ रह सका। वही रह सकता है जिसकी जिंदगी जाहिदाना हो। मैं जब भी हिस्ट्री पढ़ती हूँ, शायद मुझे यहाँ बयान करने में वो मज़ा नहीं आ रहा, लेकिन जब मैं बैठ के हर सहाबी के साथ एक दिन गुजारती हूँ, रो रो कर मुझे ये एहसास होता है कि या अल्लाह, इसकी भी इनकी भी जिंदगी थी, घर है, बच्चे हैं, जॉब है, काम है, लेकिन जब आपको ये पता हो कि जिंदगी का मकसद क्या है और क्या चीज़ आपकी ज़िंदगी में उसकी प्रायोरिटी तरजीह आप किस चीज को देते हैं, तो फिर सब कुछ हो जाता है। देखिए मोमिन वक्त निकालता है इबादत के लिए, न कि हमेशा ये कहता रहे कि मेरे पास वक्त नहीं है। बाकायदा लिखा गया है कि मोमिन की सिफत में ये है, सिफात में ये है कि वो बाकायदा से फारिग होता है, फारिग निकालता है, फरागत रखता है। जैसे जिनको एक्सरसाइज वर्कआउट करने की अहमियत का पता हो, वो कहते हैं दुनिया इधर से उधर हो जाए, आई हैव टू गिव दैट 20 or 30 मिनट्स फॉर माई सेल्फ, वाई नॉट। यहां पर भी बताया जा रहा है कि इतना हुब्बे दुनिया से दूर था, फरागत इतनी ज्यादा थी, तभी आराम से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ 6 महीने गुजार सके। ये दुनिया है क्या? ये दुनिया के बारे में मैं आपको कुछ रिवायात बता दूं, हम इब्ने मसरूक के सदक़े से हुब्बे दुनिया को अपने दिलों से थोड़ा कम करते चलें। देखिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि मसलो हाजिह दुनिया मसलो सब शुक्का मिन अव्वलिही इला आखिरिही। इस दुनिया की मिसाल उस कपड़े की तरह है जो कि बिल्कुल फट चुका हो, दो सिरे उसके अलग हो चुके हों, और एक धागे के साथ वो कपड़ा जो है उस दूसरे कपड़े से कनेक्टेड हो। फबका मुतअल्लिकन बखैतिन फी आखिरी, आखिर में जो एक धागा है उसकी वजह से वो हैंगिंग पोजीशन में जो है वो उससे कनेक्टेड है। फयूशक ज़ालिकल खैत अन यनक़ता,
कभी भी वो धागा जो है वो कट सकता है, कभी भी वो कनेक्शन खत्म हो सकता है। मुझे याद है मैं एक दफा यूथ सेशन में गई थी लेक्चर के लिए, मैं जैसे ही पहुंची थोड़ी देर बाद स्टूडेंट्स ने ऐसे ऐसे हाथ उठाना शुरू किया, तो मैंने कहा बड़ी अच्छी क्लास है माशाल्लाह, एकदम से सवाल पैदा हो गया। तो उन्होंने मुझे कहना था कि आपका जो ये पिन है ना, ये बिल्कुल हैंगिंग पोजीशन पे कभी भी गिर जाएगा, और आप कहीं आपको जैसे आप सोचिए कि कोई कोई खतरनाक चीज गिरने वाली है, तो आप कैसे हो जाते, एनी टाइम कभी भी वो गिरेगा। तो वो मुझे मुझे वॉर्न करना चाह रहे थे असल में। तो इसी तरह मुझे एकदम उस वक्त भी ये हदीस याद आई थी कि हमारा कनेक्शन इस दुनिया के साथ बिल्कुल एक पतले से थ्रेड थ्रेड धागे से है, कि एनी टाइम किसी भी वक्त वो धागा जो है वो उससे अलग हो सकता है। ये दुनिया है, हम उससे इतने ज्यादा अटैच हो जाते हैं, किस लिए, कहाँ इसकी इतनी अहमियत है। दूसरे मकाम पर फिर मेरे नबी ने अपने खास शागिर्द को, इतना खास शागिर्द है, जो बातें नबी जनाब अबू जर से कहते हैं ना, वो तो मैं कहती हूं उसको तो हम गोल्ड समझे, गोल्ड वो हीरा है हमारे लिए, हीरा। क्यों? क्योंकि अबू जर इज अबू जर, नो डाउट। अबू जर को जो कह रहे हो, जिससे अबू जर की जिंदगी किस्मत बदल गई हो, हमारी किस्मत क्या नहीं बदलेगी, वो सेम टीचिंग, और अल्हम्दुलिल्लाह हम तक पहुंच गई है। जनाब अबू जर से आपने कहा कि लो अन्न दुनिया कानत तादिलो इंद अल्लाह जनाह बाउजा, कि अगर ये दुनिया एक मक्खी के पर के बराबर भी इसकी कोई वैल्यू होती तो क्या होता। परवरदिगार आलम, मा सकल काफिर मिनहा शरबतु मिनल मा, काफिर को एक घूंट पानी भी ना देता परवरदिगार आलम। ये जो काफिर मजे से खा रहा है पी रहा है, सूरह जुखरुफ ने ये आवाज बुलंद की कि अगर मुझे डर ना होता, रब कहता है मुझे डर ना होता कि लोग मुनहरिफ हो जाएंगे, लोगों में इतनी कैपेसिटी नहीं है, लोग बर्दाश्त नहीं कर सकते कि एक काफिर को इतनी नेमतें मिली जाए, इसलिए मैं इतना नहीं देता। अगर मुझे लोगों के ईमान का खौफ ना होता तो मैं लोग काफिरों के घरों को सोने और चांदी से बना देता। घर वैसे तो छोड़े, छत, छत का जिक्र है, सुकुफुम, सुकुफ आया है सूरह ज़ुख़रुफ़ में। क्यों? क्योंकि इस दुनिया की कोई वैल्यू नहीं है, इसलिए उनको भी डट के परवरदिगार आलम दे रहा है। ये दुनिया इतनी काबिल नहीं जिससे हम इतना अटैच हो जाए, जिसके खातिर हम कुरान को छोड़ दें। कुरान को छोड़ देते ना हम लोग। मैं आज ही, पहले भी मैंने कई दफा सुना, आज आज मैं अभी बिल्कुल आने से पहले आयतुल्ला बेहजत को सुन रही थी, जो बहुत प्यारे अंदाज से कह रहे थे कि अन्नवरो इलल मुसहफी इबादत, कुरान को खोलना और सिर्फ उसको देखना इबादत है। अगर आपके पास टाइम नहीं है कुरान पढ़ने का, लेकिन ज़रूर खुदा रा एक मरतबा खोलें और इमाम हुसैन की तिलावत को याद करें। मुहर्रमुल हराम में कुरान कम नहीं खुलने चाहिए, ज़रूर खोलिएगा उसको। और फिर आप कहते हैं आयतुल्ला बेहजत बड़ा खूबसूरत इसको कनेक्ट करते हैं, कहते हैं कि रिवायात में है इमाम अली की तरफ, अली के हर फर्जन की तरफ देखना भी इबादत है ना, है ना। इमाम ज़माना अज्जलल्लाह ताला फरजहु शरीफ की तरफ देखना इबादत नहीं है, तो फिर कहाँ देखना इबादत है, यकीनन इबादत है। तो आपने फरमाया कि इमाम आसर को अगर आप उनकी ज्यारत करना चाहते हैं तो कुरान को खोलें और कुरान को देखते रहें, बेशक पढ़े भी ना देखते जाएं। अगर पढ़ लें तो क्या बात हो जाएगी, उसका सवाब मैंने आपको बता दिया है कि कितना ज्यादा सवाब है। लिहाजा इमाम अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, अद्दुनिया मुतल्लकतुल अक्यास, ये दुनिया कईस जरंग समझदार क्लेवर लोगों के लिए मुतल्लका है, उसको तलाक दे दिया, उससे कोई अटैचमेंट नहीं है, उससे जुदा रहते हैं वो। दुनिया से मुराद नेचर नहीं है, दुनिया से मुराद पानी, मट्टी, घर, चीजें नहीं है, दुनिया से मुराद यकीनन वो मोहब्बत के मेरा घर, ये जो मैं आ जाता है वो दुनिया है, मगर ना चीजें बेहतरीन वसीला है हमें रब तक पहुंचाने के लिए। तो आए चलते हैं और गौर व फिक्र करते हैं इस हसीन सीरत पर, इब्ने मसरूक पर, कि जब इब्ने मसरूक जो है वो 6 महीने तक मुसलसल
अपने ज़माने के इमाम, अपने ज़माने के इमाम यानी इमाम असर, असर यानी ज़माना, सूरह वाला असर है ना, वाला असर यानी ज़माने की कसम। तो इब्ने मसरूक का इमाम असर जो है वो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम है। इमाम हुसैन के साथ 6 महीने साथ रहे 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 यहाँ तक कि करबला पहुँच गए। कितनी खुशनसीबी है इब्ने मसरूक की कि फरिश्तों के साथ साथ जिसके लिए जन्नत सजाई गई है या जिसके नूर से जन्नत बनी है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, उनके लिए कुरान की तिलावत करते रहे। कहा है करबला की सरजमीन पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने इब्ने मसरूक से कहा, जिनका सरनेम जुअफी है, उनसे कहा कि जाओ जाकर दुश्मनों में नसीहत करो, उन्हें ज़रा दीन की तरफ लेकर आओ। मेरे इमाम की ये यानी ईमानी लालच थी, जिस तरह नबी के लिए कुरान में कहा गया है कि नबी को लालच थी, तमन्ना थी, आरजू थी कि किसी भी तरह से लोग ईमान की तरफ आ जाए। लफ्ज़ हरीस इस्तेमाल हुआ है, हिर्स यानी बहुत ज्यादा ग्रीडी होना। कुरान ने कहा है नबी हरीस हैं कि लोग ईमान की तरफ आए, और यही नबवी सिफत मुझे बार बार करबला में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम में नजर आती है कि इमाम हुसैन बार बार कहते हैं जो भी अच्छा खतीब होता, जिसकी भी आवाज़ प्यारी होती, जो भी मेहरबान होता, उसे कहते हैं जाओ ना ये उमर साद को सिखा दो, अगर उमर साद ठीक हो गया तो कितने लोग ठीक हो जाएंगे। जो बहुत ही बेदीन है उनसे भी मौला उम्मीद रखते थे, हम भी उम्मीदवार रहे। जल्दी लोगों से ना कहे कि ये तो ठीक होने वाला नहीं है, हम बहुत जल्द ना उम्मीद हो जाते हैं। कहते हैं कि करबला की सरजमीन में उबैदल्ला इतने हुर्र जुअफी भी आए, और वो भी जुअफी है, ये भी जुअफी है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने उबैदल्ला इतने हुर्र जुअफी की खिदमत में जो है वो किनको भेजा, मसरूक जुअफी, इब्ने मसरूक जुअफी को भेजा, मुअज्जिन जो है काफिले के, और उनसे कहा जाके उसको नसीहत करो। नसीहत की, लेकिन अफसोस कि इब्ने हुर्र जुअफी ने, दोनों एक ही कबीले के हैं, लेकिन हज्जाज इब्ने मसरूक ने इस दुनिया को सिर्फ जन्नत तक पहुंचने का एक ब्रिज, एक पुल समझा, और गुजर गए, चले गए जन्नत में। आज ज्यारत नाहिया में भी हम सलाम भेजते हैं, लेकिन जो इब्ने हुर्र जुअफी है उसने कहा कि मैं अपने ज़माने के इमाम को अपना घोड़ा दे देता हूँ, मेरे पास घोड़ा है, मेरे पास माल है, तलवार है, लेकिन मैं खुद अपनी जान नहीं दे सकता। और वो चला गया, और बाद में इतना पछताया, इतना पछताया, इतना पछताया। हमेशा एक शेर पढ़ता था पछतावे वाला, रिग्रेट वाला, और मशहूर था कि ये वो शख्स है जो सारी ज़िंदगी पछतावे में गुजार रहा है। हज्जाज बिन मसरूक ने इसी तरह अपना काम नुसरत इमाम में जारी रखा, यहाँ तक कि जब जंग का वक्त आता है तो आपके रजज, जिस अंदाज से आपने अपना तारुफ करवाया और कहा कि मैं फिदा करता हूँ फदत तो फदत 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 का, ओके सॉरी, लेकिन जैसे ही जिहाद का वक्त आता है, योम आशूर आता है, हज्जाज बिन मसरूक जो है वो अपने रजस खानी के जरिए अपना तारुफ यूं करवाते हैं कि फदत का नफसी हादियम महदिया, बता रहे हैं दुश्मनों को अपना ईमान जो है, अकीदा जो है, उसका इजहार भी कर रहे हैं। अलयोम अलका जद्द का नबिया, कि आज वो दिन आ गया कि मैं अपनी जान फिदा कर रहा हूं उसके लिए जो हादी भी है, जो महदी भी है, क्योंकि हर इमाम महदी है, हिदायत याफ्ता है ना, महदी का लुगवी मतलब हादी है, दूसरों को हिदायत दे रहे हैं। क्या खूबसूरत दो अलकाब, हज्जाज बिन मसरूक इमाम जमाना उनके अपने इमाम जमाना यानी इमाम हुसैन को दे रहे हैं, और फिर कहते हैं अल्यौम अलका जद्दु का नबिया, आज तो मैंने मुलाकात कर दी है रसूल अल्लाह की। माद पर कितना जबरदस्त यकीन है, और फिर फरमाया सुम अबा का जन्नदा अलिया जालिकल्लज़ी नअरिफुहुल वसिया, फिर मैं न सिर्फ आपके जद से मिलूंगा बल्कि मैं जमाल अलवी का भी मुशाहिदा करूंगा। और यकीनन यकीनन शहदाए करबला न सिर्फ मुशाहिदा करते, न सिर्फ देखते हैं, बल्कि खुद अमीरुल मोमिनीन उन्हें अपने आगोश में ले लेते हैं। यह है वो मकाम, और कहते हैं इतना हसीन आपने जंग किया, कातिलों को फिन्नार किया, यहाँ तक कि आप शहीद हो जाते हैं, वो मकाम मिल जाता है जिसकी तमन्ना आपके दिल में थी। कहते हैं हदीस में इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि हजरत
عیسیٰ کے حواریین جو ہیں، ان کے جو شاگرد خاص، وہ ان کے شیعہ تھے. اور پھر آپ فرماتے کہ ہمارے شیعہ ہمارے حواریون ہیں، لیکن حضرت عیسیٰ کے شیعہ نے جو حواریین تھے، جب حضرت عیسیٰ پر کٹھن وقت آیا، مشکل وقت آیا، تو حضرت عیسیٰ کی مدد نہیں کی، انہیں تنہا چھوڑ دیا جب انہیں دھمکی دی گئی تھی موت کی. لیکن خود مولا امام جعفر صادق علیہ السلام یوں مدح کر رہے ہیں، تعریف کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں، لیکن کیا کہنا ہمارے حواریوں کا، ہمارے شیعوں کا، کہ جیسے ہی امام پر سخت وقت آتا ہے تو امام کے شیعہ کبھی اپنی جان دے دیتے ہیں، کبھی بے وطن ہو جاتے ہیں، کبھی آگ میں کود پڑتے ہیں، کبھی انہیں جلایا جاتا ہے، کبھی انہیں اسیر کیا جاتا ہے، کبھی زندانوں میں چلے جاتے ہیں. ابھی جب واقعہ کربلا میں جو حادثہ ہو رہا ہے، جہاں امام شہید ہو رہے، کتنے امام کے چاہنے والے کوفے کے زندان میں تھے، تڑپتے رہے آنے کے لیے، لیکن انہیں نکلنے کی اجازت نہیں تھی. لہٰذا یہ وہ حسین اصحاب کا کارنامہ ہے جس کی تعریف بار بار امام حسین علیہ السلام نے بھی کی. آج ہم نے اصحاب کا ذکر ہم کر چکے ہیں، آج ہم نے کس کا ذکر کرنا ہے؟ آج ام المصائب کے ام الشہید ہونے کا تذکرہ ہونا ہے. ام المصائب اب ام الرضایا بھی ہے، کعبۃ الرضایا بھی ہے، اور ام المصائب اور ام الاسرا بھی اسیروں کی ماں ہے. اسیروں کی ماں کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ شہیدوں کی ماں بھی بن رہی ہے. جو کچھ دامن ام المصائب میں ہے سب کے سب پیش کر رہی ہیں. آئیے تھوڑا سا ان کی معرفت حاصل کریں تاکہ پتہ چلے کہ زینب نے کیا قربانی دی ہے. آپ کو معلوم ہے جس طرح حضرت زہرا سلام اللہ علیہا کو ام ابیہا کہا جاتا تھا، کیونکہ آپ کے بابا آپ کا احترام کرتے تھے اور آپ اپنے بابا کے لیے قابل فخر، قابل پیس اور سورس آف آل کائنڈ آف کمفرٹ تھی. اسی انداز سے باقاعدہ لکھا گیا ہے کہ جناب زینب کبرا ام اخوی ہے، یعنی اپنے بھائیوں کی، امام حسن اور امام حسین کی ماں ہے. یعنی حسن اور حسین کو وہی سکون جناب زینب سے ملتا ہے جو سکون نبی کو حضرت زہرا سے ملتا ہے. جس طرح نبی حضرت زہرا کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، استقبال کرتے ہیں، احترام کرتے ہیں، اسی طرح امام حسن اور امام حسین علیہ السلام جو ہیں وہ حضرت زینب کا استقبال کرتے ہیں اور اپنی جگہ پر بٹھاتے ہیں. میں کیا کہوں، سچ مچ میرے پاس الفاظ نہیں، قلم ٹوٹ جاتا ہے، زبان جو ہے وہ بالکل رک جاتی ہے جب نام عقیلہ بنی ہاشم، زینب کبرا، صدیقہ صغرا، ام اخوی کا آ جاتا ہے. کیوں؟ کیونکہ زینب وہ نور ہے جسے پانچ معصومین پنجتن علیہ السلام جو عرش خدا کی زینت ہے، سب نے مل کر اس پھول کو سجایا ہے. جس پھول کو پنجتن نے مل کے سجایا ہو، اس کے بارے میں ہم اور آپ کیسے باتیں کر سکتے ہیں؟ آج ہم نے یہ دیکھتا ہے اتنے مصائب کے باوجود میری بیوی کیسے عقیلہ تو بنی ہاشم بنی. عام طور پر یہ ہوتا ہے نا کہ جتنی مصیبت زیادہ ہو اتنی ٹینشن زیادہ، اتنی عقل پر اتنا ہی پریشر آتا ہے. آج کل افسوس کے ساتھ ہم سب کی عقل کے ساتھ کچھ گڑبڑ ہی رہتی ہے، مینٹلی بہت سے پرابلم ہمارے ساتھ آ رہے ہیں. حضرت زینب کبرا نے وہ ریکارڈ توڑ دیا اور بتا دیا کہ مصیبتیں جتنی زیادہ آئیں آپ کی عقل اتنی زیادہ جو ہے وہ قوی ہو جاتی ہے. آپ عاقلہ نہیں ہیں، عقیلہ ہیں. عاقل یعنی جیسے رحم، رحم کرنے والا، عاقل عقل والا. عقیل یعنی رحیم کے وزن پر، فعیل کے وزن پر، یعنی بہت زیادہ جو عقل کے چراغ، جو نور الہی میں منور ہو، اسے عقیلہ تو بنی ہاشم کہتے ہیں. عقل کیا ہے؟ عقل ہمیں بتاتی ہے، جو اللہ کا میسنجر ہے، جو ہمیں کہہ رہی ہے کہ مشکل دنیا میں ہے ہی ہے، لیکن مشکل مشکل نہیں ہے. مسائل، پرابلمس، چیلنجز اصل میں ہمیں نہیں توڑتے،
जो चीज हमें तोड़ देती है, हमारे अक्ल को इफेक्टेड करती है, हमारे ब्रेन को, हमारे जो है हम कहते हैं ना, जैसे हमारे पास वो सही तरह सोचने की ताकत नहीं रहती, वो क्या है? वो मुश्किल को मुश्किल समझना है। मेंटली हम प्रेशराइज क्यों हो जाते हैं? क्योंकि मुश्किल तो आती है, लेकिन अगर आपने उस मुश्किल को जमील ना समझा, उस मुश्किल को आपने मुश्किल बना दिया, तो आपकी जिंदगी और ज्यादा मुश्किल होती चली जाएगी। ये मैं नहीं कह रही, मैं नहीं बल्कि हदीस कह रहा है कि मन अज़्ज़मा सिगार المصائب ابتلاه الله بكبارها, जिसने छोटी छोटी मुसीबतों को बड़ा बना दिया और जजा और फजा और रोना धोना शुरू कर दिया, तो परवरदिगार आलम उसके उसको बड़ी बड़ी मुसीबतों में डाल देगा। वो बड़ी को भी और बड़ा समझेगा और रोएगा तो उससे बड़ी आ जाएंगी। जितना हम एक मुसीबत, एक मुश्किल, एक टेस्ट, एक इम्तिहान को बड़ा बनाएंगे और कहेंगे हाय ये मेरे साथ क्या हो गया, वो और ज्यादा बड़ी सी बड़ी होती जाएगी। कितनी खूबसूरत हदीस है, हम खुद बड़ा बनाते हैं ना। तो सबसे बड़ी मुश्किल ये है कि हम मुश्किल को मुश्किल समझे। अगर मुश्किल को मुश्किल ना समझे तो बात आसान हो जाती है। इमाम हसन मुश्तबा अलैहिस्सलाम की ये मिसाल इतनी खूबसूरत है कि आप फरमाते हैं कि एक मरतबा एक मक्खी उड़ती हुई, एक फ्लाई उड़ती हुई एक ट्री के ऊपर आकर बैठ गई। खजूर का दरख्त है, बहुत बड़ा, तनो मन अपनी कुव्वत के साथ, और मक्खी उड़ती हुई आई और आकर बैठी और आकर उससे कहने लगी, खजूर के दरख्त से कहने लगी, क्या कहती है? तमस्सकी, ए खजूर के दरख्त, अपने आप को मजबूती से पकड़े रखो, मैं उड़ना चाह रही हूं, ऐसा ना हो कि मेरे उड़ने से तुम गिर जाओ, जैसे कोई तूफान आ जाए। तो दरख्त हंसने लगी और हंस के कहने लगी कि मुझे क्या पता तुम कब आई कब गई, आती रहो जाती रहो, मैं टस्से मस्ते ही होऊंगा, मुझे तो खबर भी नहीं होती, मैं तो वही के वही रहूंगा, आकर देखो तो सही, मैं खजूर का दरख्त हूं, मैं कितना मजबूत ट्री हूं। आप यकीन कीजिए, इमाम हसन मुश्तबा अलैहिस्सलाम यहां ये पैगाम देना चाह रहे हैं कि हम अहले बैत से तमस्सुक करने वाले, ज़ैनबी किरदार रखने वाले इतने मजबूत होते हैं, मजबूत चट्टान उस दरख्त की तरह, कि ये मसाइब उस मक्खी की तरह आते जाते रहे, उनके जिंदगी में कोई असर नहीं होता और वो आराम से इन तूफानों का, इन सैलाबों का, इन मुश्किलात को जो है वो बर्दाश्त करते चले जाते हैं। लिहाजा हम भी कहेंगे कि हम जजा और फजा करने वाले नहीं हैं, क्योंकि एक और हदीस इतनी खूबसूरत है, अल जजा मिन आवान जमान। जजा मैंने पिछली मजलिस में बताया, उसका मतलब ये है कि आप गिला करो, आप शिकवा करो, आप नाला रहो, आप फरियाद बुलंद करते रहो कि ये, और गिनते रहो कि यार मुझे ये हो रहा है, ये हो रहा है, ये हो रहा है। मैं कुछ ऐसे लोगों के साथ बैठती हूँ जो शुरू हो जाते हैं अपनी स्टोरीज बताना, तो मैं आहिस्ता आहिस्ता उन्हें कहती हूँ काश यही वक्त हम बहुत प्रोडक्टिव अच्छी बातों में गुजारें, और खुद ब खुद आप वो भूल जाएंगी, वो बात भी ख़त्म हो जाएगी, वाकई चली जाती है। यहाँ बताया ये चाहिए, हदीस कह रही है आपको पसंद है बूढ़ा होना, आप बूढ़ा होना चाहते हो, जल्दी ओल्ड होना चाहते हो, वीक होना चाहते हो, तो फिर ठीक है, डट के रो, डट के गुस्सा करो, स्ट्रेस लो, एंजाइटी लो, जो और प्रेशर लो अपने ऊपर और हाय दाय करते रहो। क्यों? क्योंकि जो चीज इंसान को बूढ़ा करती है वो जमाना है, वक्त है। और जजा और फजा करना जो है वो सबसे ज्यादा मददगार है वक्त के। जिस तरह वक्त हमें बुढ़ापे की तरफ लेके जाती है, इसी तरह नाशुक्री और नैगिंग करना और हमेशा दूसरों का सर खाते रहना जो है वो हमें बुढ़ापे की तरफ लेके जा रही है। आजकल मैं रिसेंटली कोई आर्टिकल पढ़ रही थी कि वो औरतें जो अपने शोहरों को बहुत ज़्यादा उनके सामने कुछ ना कुछ गड़बड़ गुड़बुड़ गुड़बुड़ क्या कहते हैं, इस तरह बोलती रहती, शिकायतें करती रहती हैं, कहते वो जहर है, वो कैंसर की तरह है, वो बेचारे हैं वो शोहर जिनकी बीवियां नाशुक्री हैं, इसे मुराद अच्छाइयां नहीं देखती, हमेशा बुरी चीज़ों, और वो भी बेचारी हैं औरतें जिनके शोहर या घर वाले जो है वो हमेशा गिला और शिकवा करते रहते हैं, राजी नहीं रहते, शाकिर नहीं रहते, बल्कि शाकिर के रे को खा जाते हैं, उसकी जगह ये लगा देते, यानी शाकी बन जाते हैं, शिकायत करने वाले बन जाते हैं। तो यहां यूं बताया कि अलहमो निस्फुल हिरम,
बुढ़ापे, आधा बुढ़ापा किससे आता है? हम से, गम से, वो चीज जो आपको किल कर रहा है, वो दुख जो हमेशा आपके जहन पे सवार है और आपको परेशान कर रहा है, वो आपको गमगीन बना देता है। लिहाजा हटा दे, मैं आपको तरीका बताऊंगी किस तरह आप फरिश्तों को वो गम दे दो और छुटकारा हासिल करो। आप कहेंगे कैसे मैं छुटकारा हासिल, कौन बदला लेगा, किसको पता चलेगा? यही तो हमारी कमजोरी है कि ना हम युमिनून बिल गैब है, ना हमारे पास तवक्कुल है, ना हमारे पास यकीन है। हम खुद ही सारा काम करना चाहते हैं। अल्लाह कह रहे मुझ पे छोड़ दो, मैं कर दूंगा। मैं कहती हूँ नहीं, मैंने खुद बोझ उठाना है, मैंने खुद अपनी कमर को तोड़ना है, मैंने खुद अपने आप को बूढ़ा करना है। मुझे बोटॉक्स पसंद नहीं है। बोटॉक्स, मेरे यहाँ पे एक मिसाल दे रही हूँ कि बोटॉक्स क्या है, तवक्कुल करना, खुश रहना, हमारी जाने कुर्बान हो उम्मुल मसाइब पर। उम्मुल मसाइब, उम्मुस उसरा, काबतुर रजाया, जनाबे ज़ैनबे कुबरा सलामुल्लाहे अलैहा पर, कि जितनी जितनी मुसीबतें ज्यादा आती जा रही, जनाबे जहरा की बेटी के चेहरे अतहर पर जो है वो और ज्यादा नूर, और ज्यादा रोशनी, और ज्यादा ईमान, और ज्यादा इत्मीनान, और ज्यादा शुक्र बढ़ता जा रहा है। शिकायत तो दूर की बात, सब्र भी दूर की बात, बल्कि शुक्र ही शुक्र ही शुक्र की दास्तान है जब जनाबे ज़ैनब की गम की दास्तान शुरू होती है। आइए, साल भर हमें इंतजार था कि हम उस माँ पर रोए जिस माँ ने अपने बच्चों पर गिरिया नहीं किया। अज़ादारो, आज खास तौर पर हजरत जहरा सलामुल्लाह अलैहा जन्नत से खास रुमाल लेकर आपके आंसुओं को मोतियों की तरह लेने के लिए आ रही है। आज उम्मुश शहीद हजरते फातिमतु जहरा की बच्ची को हमने पुरसा देना है जनाबे जहरा को। आपको मालूम है शब आशूर हर कोई बेहतरीन इबादत करने में मसरूफ है। सबको मालूम है ये जिंदगी के आखिरी लम्हात है, कितना लुत्फ आता होगा इमाम हुसैन के चेहरे को देखकर इबादत करने में। या अल्लाह, हमारे जमाने के इमाम हुसैन के नूर को हमारे लिए जाहिर कर दे और हम देख सके इमाम असर को। कहते हैं जहां दुआ और कुरान और सुजूद और रुकू में हर कोई मसरूफ है, दवीयन का दवीयन नहल, रिवायत में बताया गया है कि दुश्मनों ने कहा इस तरह से कुरान की तिलावत हो रही थी जैसे मक्खी के छत्ते से आवाज आती है। हर तरफ इबादत ही इबादत है, लेकिन एक अजीब इबादत भी हो रही है, वो कुरान के चेहरे को देखना है, वो इमाम जमाने वक्त को देखना, इमाम हुसैन की तरफ देखना और कल की शहदा को तैयार करना। जनाब ज़ैनबे कुबरा अपने बेटे मोहम्मद के सीने को सूंघ रही है और कह रही है बहुत जल्द इस सीने से शहादत की खून की खुशबू जारी होगी और आ रही है। कभी औन के सीने को चूम कर कहती है कि कल मेरा बेटा शहीद करबला का ताज अपने सर पे पहनेगा। और फिर आपने संदूकात जो तबर्रुकात के थे उसको निकाला, दो अम्मामे निकलते हैं, एक अम्मामा हैदर कर्रार का, दूसरा जाफर तैयार का। एक को आपने औन के सर पे सजाया, दूसरे को मोहम्मद के सर पे। बाकायदा रिवायतों में लिखा है जनाब ज़ैनब ने यौम आशूर बच्चों के बालों में कंघी की, आचर लगाया, हसरत से उन्हें देखा और दस बेदुआ होकर कहा बारे इलाहा, मेरी कुर्बानी का वक्त आ चुका है, मेरे पास अली अकबर जैसा कड़ियल जवान मौजूद नहीं, मैं शर्मिंदा हूँ। यहाँ बहन शर्मिंदा है, वहां भाई शर्मिंदा है। भाई कह रहा है कैसे मैं इस नन्हे मुजाहिदों को कत्ल होने भेज दूं, आखिर हुसैन जैसा मामू हो इतना मेहरबान, और बहन ज़ैनब हो, ज़ैनब की निशानी कैसे कुर्बान हो जाए। लेकिन आज़ादारो, वो वक्त भी आ गया जब नन्हे नन्हे मुजाहिद अपने लिबास में आए हैं,
हैं, आपको मालूम है कि कहाँ जाने आए थे, लड़ने तो नहीं आए थे, कूफा में जाकर जिंदगी करनी थी। क्या मालूम ये कूफा करबला में बदलेगा, कूफा जो अली मुर्तजा का शहर है वो करबला में जंग की शक्ल में बदलेगा। इसलिए बच्चों ने ना जिरह पहना है, तलवार भी इतनी लंबी है, आकर अपने मामू के सीने से लग गए। इमाम हुसैन ने सीने से लगा कर इतना गिरिया किया कि आपकी रीश मुबारक आपकी आंसुओं से तर हो गई। मजलूम हुसैन, मजलूम हुसैन। इमाम हुसैन के बारे में है ना कि वो मजलूम हुसैन जिन्हें दाग दाग दे दे कर गम में रुला रुला कर शहीद किया गया। इतना रुलाया, कभी कासिम आ रहे हैं रो रहे हैं, कभी ओनो मोहम्मद आ रहे हैं, इमाम हुसैन रो रहे हैं। जिस शहीद को रुला रुला कर शहीद किया गया वो मजलूम हुसैन। आजादार रो, जाफर तैयार की नस्ल है, हैदर कर्रार की नस्ल है। जाफरी और हैदरी अंदाज से जंग करने के बाद दुश्मनों में एक वलवला जारी हुआ, आवाज बुलंद हुई, पिसल दो इन बच्चों को, घेर लो इन नौजवानों को। ये बच्चे नहीं, ये उस नूर के पोते हैं। और बच्चों ने जमीन पर गिरने के बाद न जाने औन ने मोहम्मद को तड़पते हुए देखा या मोहम्मद ने औन को। आवाज दिया, अम्मा अदरिकनी, ए चचा मदद को आइए। असादारो आए हुसैन इब्ने अली की मदद कीजिए। एक तरफ औन का लाशा, दूसरी तरफ मोहम्मद का लाशा। अपने रुखसारों को इमाम ने कभी औन के रुखसार पर रखा, कभी मोहम्मद के रुखसार पर रखा। हाँ जादारो, आप रोते रोते या जैनब की आवाज भी बुलंद कर सकते हैं, आप अपने सीनों को पीट सकते हैं, क्योंकि आपकी रोने की आवाज इमाम जमान तक पहुंच रही है। जनाबे जहरा आपको दुआएं दे रही है। यकीनन इमाम कह रहे हैं, हमारी फूफी जैनब पर रोने वालों की आवाज हमें बहुत महबूब है। बार बार कहे या जैनब या उम्मल मसाएब, या जैनब या उम्मल मसाएब। इमाम हुसैन दोनों लाशों को लेकर आ रहे हैं। शर्मिंदा है मैं, कैसे बहन की जानिब देखूंगा, लेकिन क्या देखा, वो बहन जो हमेशा आगे आगे इस्तकबाल को आती थी नजर नहीं आती। कहाँ है जैनब? जैनब पुश्त खेमा सजदे शुक्र में है, रब से कह रही है, रब तूने जैनब को इस काबिल समझा, जैनब के ओनो मोहम्मद को शहीदों की लिस्ट में कबूल किया। या रब तकब्बल मिन्ना। लानतुल्लाह अला अल-क़ौम अज़-ज़ालिमीन। बारे इलाहा परवरदिगार हमारी इस इबादत को बतौर अहसन कबूल फरमा। या रब इमाम ज़माना के कल्ब मुक़द्दस को हमारे अमाल से राज़ी रख। परवरदिगार हमारे ज़माने के इमाम को हमारे लिए भेज दे इज़्ने ज़ुहूर इनायत फरमा। जो बीमार है उन्हें शफा या आजिल इनायत फरमा। इल्तमास से दुआ कहने वालों की दुआओं को मुस्तजाब फरमा। परवरदिगारा खुदा वंदा मुंतजमीन मजलिस को अजर अजीम इनायत दे फरमा। या रब हम सब की जिंदगी के आखिरी लम्हात को बेहतरीन इबादत की हालत में करार दे। वो तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस